आज मेरे पास में डिलीवर्ड हो चुका है इस Samsung S7 टैब का ये कीबोर्ड कवर जो कि यहाँ पे रखा हुआ है। और आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं इसी Samsung S7 टैब के कीबोर्ड का और इसका बिल्ड क्वालिटी कैसा है, इसके क्या कुछ फीचर्स हैं, इसे किस तरीके से इस टैब के साथ में कनेक्ट करना है, ये हर कुछ मैं आपको आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। लेकिन सबसे बड़ी बात दोस्तों ये है कि इस कीबोर्ड का जो प्राइस है वो 16,000 रुपीज है, लेकिन अगर आप प्री बुकिंग में इसे परचेज करते हैं तो आपको ये 6,000 रुपीज में मिल जाएगी। लेकिन क्या ये 6,000 रुपीज को भी जस्टिफाई करती है या नहीं करती है, इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है, इसमें क्या कुछ फीचर्स हैं, ये सारा कुछ आज के इस वीडियो में बात करेंगे हम लोग और देखेंगे कि क्या वाकई में आपको 6,000 रुपये भी इस कीबोर्ड के लिए लगाना चाहिए या फिर नहीं लगाना चाहिए। तो चलिए जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं इसके अंदर ये कीबोर्ड कितना खास है और बिल्ड क्वालिटी कैसा है। ये है दोस्तों Samsung S7 का ये कीबोर्ड कवर आप देख सकते हैं। यहाँ पे अगर फ्रंट में आपको मैं बताऊँ तो यहाँ पे सिर्फ लिखा हुआ है बुक कवर कीबोर्ड, यहाँ पे Samsung का लोगो वगैरह है और उसके ऊपर फ्रंट में इसमें कहीं कुछ नहीं लिखा हुआ है यहाँ। और अगर बैक साइड में अगर आप देखोगे तो इसके कुछ स्पेसिफिकेशंस, कुछ हाईलाइटिंग फीचर्स, इसके क्या कंटेंट वगैरह हैं, शिपिंग एड्रेस, प्राइस, यही सारा कुछ मेंशन है जो कि। और अब देख लेते हैं, इसे साइड करता हूँ और फर्स्ट इम्प्रेशन तो वाकई में बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा। इसे हाथ में पकड़ने में ही बहुत अच्छा फील आया। ये बिल्कुल भी चीप फीलिंग वाला जो आपको 2,000-2,500 का जो कीबोर्ड कवर आता है लोकल, वैसा बिल्कुल भी फीलिंग इसमें नहीं है और ऐसा होना भी नहीं चाहिए क्योंकि प्राइस बहुत ही इसका ऑसम है। और यहाँ पे आपको कुछ डॉक्यूमेंटेशन इसके अंदर देखने के लिए मिल जाएंगे, यूज़र गाइड वगैरह ये दिया हुआ है, आप चाहे तो इसे पढ़ सकते हैं यूज़ करने के लिए। और अभी के लिए तो फ़िलहाल इसे मैं साइड करता हूँ और इसे भी साइड करता हूँ और देख लेते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी कैसी है। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो Samsung S7 टैब है, इसका जो साइज है वो 11 इंच का है, लेकिन ये फ्रैंकली मैं आपको बताऊं तो इसके कंपैरिजन में ये मुझे फर्स्ट अपीयरेंस में कुछ छोटा देखने के लिए लग रहा है। लेकिन बात करते हैं इसके बिल्ड क्वालिटी की, तो बिल्ड क्वालिटी बहुत ही सॉलिड है, बहुत ही अच्छा है तो ये बना हुआ प्लास्टिक का, लेकिन आप हार्ड प्लास्टिक बोल सकते हैं। और बिल्ड क्वालिटी बहुत ही तगड़ा मेरे को ये लग रहा है। बैक साइड में इनफैक्ट लेदर फिनिश के साथ में ये है और बहुत ही अच्छा बिल्ड क्वालिटी इसका मेरे को लग रहा है। तो अब बात कर लेते हैं इसके कवर की। ये तो कीबोर्ड है जिसकी हेल्प से आप सैमसंग डेस्क वगैरह को ऑन कर सकते हैं, आप एक लैपटॉप का फील ले सकते हैं। लेकिन ये जो है ये इसका बैक कवर है और यहाँ पे एस पेन फिट करने के लिए स्पेस दिया गया है और इसका भी बैक जो है वो लेदर फिनिश के साथ में आता है, जहाँ आपको ऊपर की ओर सैमसंग की ब्रांडिंग देखने के लिए यहाँ पे मिल जाती है। और ये कैमरा होल्ड कटआउट वगैरह दिया गया है और ये एस पेन के लिए एक प्रॉपर स्पेस भी दिया गया है। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कि यहाँ पे आप इसे बस लेकर आइए, ये मैग्नेटिकली इससे चिपक जाएगा इस तरीके से पूरी तरह से। आप देख सकते हैं ये इससे चिपक चुका है मैग्नेटिकली, जो कि एक बहुत ही सॉलिड फील आपको दे रही है। और यहाँ पे एस पेन रखने के लिए भी स्पेस है, ये कैमरा कटआउट, ये सारा कुछ देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। और ये यहाँ पे आप इसे इस तरीके से रिमूव कर सकते हैं और इस पेन को आप यहाँ पे रख कर आप यहाँ से इसे ये बंद भी कर सकते हैं और ये एस पेन ऑटोमेटिकली चार्ज होने लगता है। ये तो आप पहले के वीडियो में देख ही चुके होंगे। तो अब देख लेते हैं दोस्तों इसे किस तरीके से आपको कनेक्ट करना है। तो इसके लिए ये जो यहाँ पे 3 पिन आपको आप देख रहे होंगे, इसे सिंपली आपको यहाँ पे लेकर आना है और ये इस तरीके से यहाँ से कनेक्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं ये कनेक्ट हो चुका है। ये कनेक्ट करने के बाद आपको इसे प्रॉपर स्टैंड बनाने के लिए आप इसे कम या ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। आपको कहाँ तक इसको फ्लिप करना है आप अपने अकॉर्डिंग इसे इस तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। तो ये कुल मिलाकर आपका एक मिनी लैपटॉप बन चुका है। तो दोस्तों डेस्क मोड ऑन करने के लिए आपको सिंपली यहाँ से आप अपने स्क्रीन में जा सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है DEX टेक्स्ट, यहाँ पे आपको सिंपली यहाँ पे आपको सिंपली प्रेस कर देना है सैमसंग डेस्क, यहाँ से स्टार्ट कर लेना है आपको। अब आप देख सकते हैं कि सैमसंग डेस्क आपके टैब में ओपन हो चुका है और आप देख सकते हैं ये एक मिनी लैपटॉप में कन्वर्ट हो चुका है। जिस तरीके से एक लैपटॉप रहती है सेम इसी तरह से आप यहाँ पे इसका जो आउटलुक है ये आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको मिल जाएगा आपके सारे एप्लीकेशंस वगैरह, यहाँ से बैक वगैरह आप कर सकते हैं। यहाँ पे टाइम,
आपका जो भी बैटरी, ये सारा कुछ यहाँ पे दिया हुआ है, कॉल वगैरह, ये ईच एंड एवरीथिंग आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। और अगर बात कर ले इसमें फ़ीचर्स का, तो इंटरनेट वगैरह के साथ साथ इसमें आपको वर्ड, पावर पॉइंट, एक्सेल हर कुछ देखने के लिए मिल जाते हैं। तो वाकई में आप कह सकते हैं कि आप इस कीबोर्ड की मदद से नो डाउट आप इस टैब को एक लैपटॉप के तरह से आप कन्वर्ट कर सकते हैं। तो यहाँ से आप इंटरनेट ओपन कर लीजिए आराम से, बहुत ही आराम से आप इंटरनेट ओपन कीजिए यहाँ से। उसके बाद अगर आपको दूसरी टैब ओपन करना है तो Ctrl+T मारिए। ये देखिए ये दूसरा टैब यहाँ पे ओपन हो चुका है। अगर और भी टैब आपको ओपन करना है तो इस प्लस पे भी जा सकते हैं या फिर Ctrl+T सिंपली आप करते जाइए, आपको टैब मिलते जाएंगे। और यहाँ से आप देख सकते हैं सारे फीचर्स आपके स्क्रीन पे दिख रहे हैं। यहाँ से नोट ओपन कर लेते हैं और देखते हैं कि इसका जो टाइपिंग एक्सपीरियंस आता है ये कैसा आता है। तो यहाँ से कुछ भी आप बस लिखते रहिए, यहाँ से आप देखते रहिए और काफ़ी सही यहाँ से लग रहा है। इसका कीबोर्ड एक्सपीरियंस भी किसी भी तरीके का दिक्कत नहीं है, कुछ भी आप लिख सकते हैं। हर कुछ का जो यहाँ पे मतलब काम करने वाली जो भी बटन्स वगैरह है या फिर यूज़फुल जो भी चीज़ें आपको एक लैपटॉप के कीबोर्ड में मिलना चाहिए वो सारा कुछ आपको यहाँ पे दिया हुआ है, हर कुछ है। तो कीबोर्ड एक्सपीरियंस भी यहाँ पे मेरे को कोई ख़राबी नहीं लग रहा है। और बहुत सारे शॉर्टकट्स भी इसमें दिए हुए हैं जिसका मैं फुल रिव्यू आपके लिए लेकर आऊँगा। और अगर आप चाहते हैं कि आपका जो टैब है वो इससे कनेक्ट होते ही डेस्क मोड ऑन हो जाए, तो इसके लिए आपको सेटिंग में एक बार जाना होगा। और सेटिंग में जाने के बाद यहाँ से आप देख पा रहे होंगे कि सैमसंग डेस्क यहाँ पे लिखा हुआ है, इस पर आप चले जाइए और यहाँ से ऑटो स्टार्ट व्हेन बुक कवर कीबोर्ड इज़ कनेक्टेड, यहाँ से आप इसे इनेबल कर दीजिए। उसके बाद आपको डेस्क मोड ऑन या ऑफ़ करने की नीड नहीं पड़ेगी। आप जैसे ही इसे इसमें कनेक्ट करेंगे डेस्क मोड अपने आप ऑटोमेटिकली इसमें ऑन हो जाएगा। और सैमसंग डेस्क में बहुत सारे यहाँ पे आपको फीचर्स देखने के लिए मिल रहे होंगे। यहाँ से जाकर आप ये सारी चीज़ों को कस्टमाइज़ भी अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं, चाहे वो कीबोर्ड से रिलेटेड हो या माउस ट्रैकपैड से हो, हर कुछ आप यहाँ से कर सकते हैं। लेकिन एक बात मैं आपको फ्रैंकली बता देना चाहूँगा, इस टैब S7 का जो वेट है वो अराउंड 500 ग्राम है और इस कीबोर्ड कवर का वेट अराउंड 400 ग्राम है। तो पहले तो ये कीबोर्ड जो था वो मतलब आपको इतना ज़्यादा वेट नहीं लगेगा या फिर ये टैब का, लेकिन दोनों का साथ में लगाने के बाद मैं आपको सच बता रहा हूँ इसका वेट बहुत ज़्यादा लग रहा है। ये अब थोड़ा हैवी हो चुका है, लेकिन जब मैं इसे बिना कीबोर्ड का यूज़ कर रहा था तो ये बहुत ही लाइट वेट फील होता था। लेकिन खैर कीबोर्ड लगाओगे और इतना अच्छा क्वालिटी का लगाओगे तो भैया बात तो बहुत ही साफ़ है कि वेट इंक्रीज़ होगा। और सबसे अच्छी बात एक और मैं आपको बता देता हूँ कि सपोज़ अगर आप कीबोर्ड को यूज़ कर रहे हैं, आपको इस S पेन का फ़िलहाल नीड नहीं है, तो आप इसे चाहे तो यहाँ पे कवर में भी आप ऐसे लगा कर आप डालकर यहाँ पे आप रख सकते हैं। और अगर इन केस आपको बहुत जल्द बहुत ही फ्रीक्वेंटली अगर आप इस S पेन को यूज़ करते हैं तो यहाँ पे साइड में भी आप कीबोर्ड यूज़ करते टाइम यहाँ पे इसे आप लगा कर रख सकते हैं। किसी तरीके का कोई दिक्कत यहाँ पे नहीं होने वाला है। यहाँ पे भी मैग्नेटिकली ये S पेन फिक्स हो जाता है। तो यही था दोस्तों आज का वीडियो जिसमें मैंने आपसे बात किया इस S7 टैब के इस कीबोर्ड कवर के बारे में। और बहुत ही जल्द मैं आपके लिए S7 टैब का इन डेप्थ रिव्यू, इस कीबोर्ड कवर के साथ में इस S पेन का रिव्यू, हर कुछ मैं आपके लिए बहुत ही जल्द लेकर आने वाला हूं। उसमें मैं खासकर इस S पेन में क्या कुछ खास फीचर्स हैं, कैनवा में क्या फीचर्स हैं, क्लिप स्टूडियो आप किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं, नोट सेल्फ में क्या कुछ खास देखने के लिए आपको मिलता है, और इस कीबोर्ड का कुछ शॉर्टकट ट्रिक भी बहुत जल्द लेकर आने वाला हूं। तो आप फ्लैगशिप जोन को अभी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आगे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। थैंक यू सो मच।